Yes, please. So here we are again, continuing the lecture of company law. Yesterday and day before yesterday, we discussed definition of company and characteristics of the company. So we discussed some characteristics, and the last but not the least is limited liability of a company. We will discuss today limited liability of company, but before that, we need to understand the kinds of companies which are dealt with in company law. So here we are, kinds of companies, types of companies. Could you see the whole board? Yes, sir. Check it. Rights. So kinds of companies. Friends, let me tell you very frankly, the Company Act has divided company into two types of company: limited liability company and unlimited liability company. Under limited liability company, these are further subdivided into company limited by share capital, company limited by guarantee, and company limited by guarantee and had share capital. So what did I say? Kinds of company, Companies Act has divided company into two kinds of company: limited liability company, unlimited liability company, company limited by share capital, company limited by guarantee, and company limited by guarantee as well as share capital. And third one is unlimited liability company. Now you people must be thinking that we have heard that there are companies which are called as one person company, private companies and public companies. Ye kya ho gaya? Limited liability, unlimited liability. Now let me tell you, of course, there are one person company, there are private limited company, and there are public limited company. But the problem is, you need to identify which kind of company you want to get incorporated. Remember, I told you that in case of Companies Act, companies has to be incorporated either under Companies Act 2013 or under any previous existing company law. So you may be OPC, you may be private, you may be public. Now let me tell you, a private company can be a limited liability company. Now those people who are trying to form the company will have to identify whether their private company will have share capital, whether their private company will be limited by guarantee, whether their private company will be limited by guarantee and also having share capital. Same is the case with private public company also. Public company ke promoters ko ye decide karna padega. जो लोग पब्लिक कंपनी को प्रमोट कर रहे हैं, जो लोग पब्लिक कंपनी को बना रहे हैं, कि उनकी कंपनी लिमिटेड लायबिलिटी वाली होगी या अनलिमिटेड लायबिलिटी वाली होगी. फर्दर, इफ देयर कंपनी इज गोइंग टू बी अ कंपनी विद लिमिटेड लायबिलिटी, दे विल हैव टू डिसाइड वेदर देयर कंपनी विल बी लिमिटेड बाय शेयर कैपिटल और देयर कंपनी विल बी लिमिटेड बाय गारंटी और देयर कंपनी विल बी लिमिटेड बाय गारंटी एज वेल एज हैविंग शेयर कैपिटल. लाइकवाइज दे कैन ऑल्सो गेट ए कंपनी इनकॉर्पोरेटेड, पब्लिक कंपनी विद अनलिमिटेड लायबिलिटी कंपनी. आप सरप्राइज्ड हो गए होंगे कि ये अनलिमिटेड लायबिलिटी कहां से आ गई. अभी तक तो यही समझते थे कि कंपनी में लायबिलिटी लिमिटेड होती है, कंपनी में लायबिलिटी लिमिटेड होती है, अभी तक तो यही समझते थे. ये एक एक्सेप्शनल फीचर है अनलिमिटेड लायबिलिटी कंपनी. नाउ आई विल एक्सप्लेन ईच वन वन बाय वन. ओके, सो हियर वी आर.
let's suppose we are going to discuss a private company limited by share capital. So there is a private company which shall be limited by share capital. First of all, understand what is the true meaning of company limited by share capital. Now think, let's suppose there are two people who wants to get this company incorporated. They are taking share capital of 50,000 rupees and 1,50,000 rupees. So itna paisa inhone cash mein diya. Now this cash will come here, 2 lakh rupees. This cash will be converted, let's suppose, in plant and machinery, 1,90,000 rupees. So the remaining cash will be here, 10,000 rupees. Is that right? Company started doing business. Then they took a loan of 10 lakh rupees. This 10 lakh came here. This 10 lakh is going to be converted into stock. 10 lakh. Company ne maal bechna shuru kiya. Udhar pe becha. Abhi kya hoga? Ye stock convert ho jayega debtors mein. 10 lakh. Udhar bik gaya. Paisa ek rupya nahi aaya. Company ka management kharab hai. Okay. तो हुआ क्या, कंपनी के ये जो प्रमोटर थे ना, ये सेल के साथ पड़ गए इश्क में, और इश्क में तो घरबार लुट जाता है, कंपनी क्या चीज है। हुआ क्या, डेटर्स ने पैसा दिया नहीं, लेंडर्स दरवाजे पे, पैसा, व्हाट, पैसा लाओ। अब क्या हुआ, कहां से पैसा आएगा? लेंडर पहुंच गए इनके घर, ये क्या लेके खड़ा हो गए, भैया सलोमन वर्सेस सलोमन एंड कंपनी को याद कर लो, हमारी लायबिलिटी लिमिटेड है। कितनी लिमिटेड है? हमने एक बार 50,000 दे दिया, हमने एक बार 1,50,000 दे दिया, अब हमारी लायबिलिटी जीरो हो गई। हमारी लायबिलिटी कितनी थी? जितनी हमने शेयर कैपिटल ली थी। It means what? What is the basic concept of a limited liability company? In a limited liability company, the liability of a shareholder is only, what I said? In a limited liability company, the liability of a shareholder is only up to the extent of share capital taken by him. उसने जितनी शेयर कैपिटल ली है उतना ही पैसा वो कंपनी को देने का जिम्मेदार है। इसने 50,000 की शेयर कैपिटल ली थी, 50,000 दे दिया, इसकी पर्सनल लायबिलिटी खत्म। इसने 1,50,000 की शेयर कैपिटल ली थी, 1,50,000 दे दिया, इसकी पर्सनल लायबिलिटी खत्म। अब सवाल उठता है, इस लेंडर को पैसा कहां से मिलेगा? ओनली थिंग, लिक्विडेट। You cannot extend personal liability to the shareholder. His liability was limited in the sense that he was liable. Of course he was liable, but only up to the extent of share capital taken by him. Once he has paid the amount of share capital, then he is no longer liable for any single penny towards the company. Uske baad wo ek rupya nahi dega. Haan. अगर उसकी शेयर कैपिटल का पैसा ड्यू है, लेट सपोज इस P1 ने अपनी शेयर कैपिटल का सिर्फ 30,000 रुपया दिया था, 20,000 रुपया अभी भी क्या था, ड्यू था, तो लिक्विडेशन के टाइम पे, कंपनी के डिजोल्यूशन के टाइम पे, कंपनी को दिवाला करने के टाइम पे P1 से मैक्सिमम कितने पैसे मांगे जा सकते हैं? 20,000, ओनली 20,000.
इससे ज्यादा नहीं मांगा जा सकता. सो द बेसिक कंसेप्ट ऑफ ए लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी बिकम्स दैट द लायबिलिटी ऑफ शेयर होल्डर इज ओनली लिमिटेड अप टू द एक्सटेंट ऑफ शेयर कैपिटल टेकन बाय हिम एंड नॉट बियॉन्ड दैट ड्यूरिंग द लाइफ टाइम ऑफ द कंपनी. ड्यूरिंग द लाइफ टाइम ऑफ द कंपनी कंपनी कैन कॉल द अमाउंट ऑफ शेयर कैपिटल. And if any amount of share capital is due, then during liquidation, liquidator can call this money, but only up to the extent of amount of share capital taken by him and not a single penny beyond that. उसके बाहर एक रुपया नहीं मांग सकता. तो P1 और P2 50,000 और 150,000 के लिए liable हैं. सिर्फ और सिर्फ इतने के लिए liable हैं. इसी concept को आप extend कर दीजिए public company के ऊपर. आप एक पब्लिक कंपनी के शेयर होल्डर हैं, आपने 10 रुपए का एक शेयर लिया, कंपनी मैक्सिमम आपसे कितना मांग सकती है? 10 रुपए. सो योर लायबिलिटी इज लिमिटेड ओनली अप टू द ट्यून ऑफ ₹10 एंड नॉट बियॉन्ड दैट. किसी ने 2 शेयर लिए, उसकी लायबिलिटी 20 रुपए. किसी ने 3 लिए, उसकी लायबिलिटी 30 रुपए. किसी ने 4 लिए, उसकी लायबिलिटी 40 रुपए. बस इसके बाद से कंपनी लॉस में जाए, कंपनी प्रॉफिट में जाए, शेयर होल्डर को 1 रुपया एक्स्ट्रा नहीं देना है. So now the concept is, in case of a limited company, that the liability of the shareholder is limited. But let me tell you one thing. The liability of company as a separate legal entity is always unlimited. Now, this line perhaps will perturb you. मैंने क्या कहा? Company limited by share capital में शेयर होल्डर की लायबिलिटी उस लिमिट तक होती है जितना उसने शेयर लिया है, लेकिन कंपनी की लायबिलिटी अनलिमिटेड है एज ए सेपरेट लीगल पर्सन. लेट मी टेल यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द टर्म अनलिमिटेड लायबिलिटी. अंडर इंडियन सॉल्वेंसी एक्ट अनलिमिटेड लायबिलिटी मींस ए पर्सन शैल बी पर्सनली लायबल फॉर हिज लायबिलिटीज. Now, when I am saying shareholder की liability limited है 50,000 और 150,000 तक, and when I am also saying the liability of company is unlimited, it means what? Lenders की liability किसको देनी पड़ेगी? Company को. और अगर company के पास पैसा नहीं है तो company बिकेगी, liquidate होगी. ये ठीक वैसा ही है जैसे आपने किसी से लोन लिया, अगर आप उस लोन को चुकता नहीं कर पाते तो वो आदमी आपका घर बिकवा देगा, आपका गहना बिकवा देगा, आपकी गाड़ी बिकवा देगा. अनलिमिटेड लायबिलिटी का मतलब यही होता है, यू आर पर्सनली लायबल. सो हियर लायबिलिटी ऑफ शेयर होल्डर इज लिमिटेड, लायबिलिटी ऑफ कंपनी इज अनलिमिटेड, मीनिंग देयर बाई फॉर ऑल हिज लायबिलिटी कंपनी इज लायबल. वाई? बिकॉज इन द आईज ऑफ द लॉ कंपनी इज ए सेपरेट लीगल एंटिटी. In the eyes of law, company is a separate legal artificial person. Therefore, company shall be liable. This is the concept of company limited by share capital. Now, please understand, company limited by guarantee. Company limited by guarantee. What is the meaning of the term company limited by guarantee? Let me tell you. उसी private company का example ले लेते हैं. P1 और P2 50,000, 150,000. ये bank में आना चाहिए, नहीं आएगा. Now here is the difference. In case of a company limited by share capital, when P1 and P2 took share capital worth ₹50,000 and ₹1,50,000, they were liable for paying to the company ₹50,000 and ₹1,50,000 in cash, and this cash was brought into the bank account. But now, in case of a guarantee company, they will not pay this ₹50,000 and ₹1,50,000 immediately. Rather, they will do a contract of guarantee with the company. ये क्या कहेंगे कि देखो कंपनी,
हम आपको गारंटी देते हैं कि हम आपको 50,000 रुपए देंगे, हम आपको 1,50,000 रुपए देंगे। P1 एक कॉन्ट्रैक्ट करेगा जिसमें बोलेगा कि हम आपको 50,000 देंगे, P2 एक कॉन्ट्रैक्ट करेगा जिसमें बोलेगा कि हम आपको 1,50,000 रुपए देंगे। और ये कब देंगे, दिस इज द मूट क्वेश्चन, ये कब देंगे? ऑन वाइंडिंग अप। अरे जब ये कंपनी बंद होगी, जब ये कंपनी लिक्विडेशन में जाएगी तब देंगे, अभी नहीं देंगे, अभी तो सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। नाउ अगला क्वेश्चन, अब इस कंपनी के पास पैसा कहां से आएगा? और जनरली ये कंपनी कौन सी होती है? चैरिटेबल वाली। मैंने आपको बताया था इन कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन यू कैन डू ए बिजनेस विद प्रॉफिट मोटिव, यू कैन ऑल्सो डू ए बिजनेस फॉर चैरिटी पर्पज। तो यहां कंपनी के पास पैसा आया नहीं। अब अगला सवाल होगा कि इस कंपनी के पास पैसा आएगा कहां से? ओहो, इस कंपनी के पास पैसा आएगा डोनेशन से, इस कंपनी के पास पैसा आएगा लोन से, इस कंपनी के पास पैसा आएगा सब्सक्रिप्शन अमाउंट से। जैसे अगर आपने कोई क्लब बना लिया, क्लब रोटरी क्लब बना लिया और उसको कंपनी फार्म में बना दिया, तो जो मेंबर होंगे वो उसमें मेंबरशिप फीस देंगे, कुछ लोग डोनेशन भी देंगे, ये कंपनी अपना काम करने के लिए किसी से कर्जा भी ले सकती है। अब ये पैसा कहां आएगा? बैंक अकाउंट में। और ये पैसा कहां जाएगा? कंपनी के एसेट्स में, बिल्डिंग में, ऑफिस में, जो भी काम ये करना चाहते हैं उसमें जाएगा। मान लो एक स्कूल खोलना चाहते हैं ये, तो जो प्रमोटर होंगे उन्होंने सिर्फ गारंटी दे दी कि लिक्विडेशन में पैसा देना, और ये लोग करेंगे, अभी पैसा देंगे। अब आप समझेंगे कि ये कौन से लोग कर सकते हैं? अरे जाहिर सी बात है, वही लोग कर सकते हैं जिनकी समाज में रेपुटेशन होगी। आप एक स्कूल का ट्रस्ट बना ले जिसको कंपनी के फॉर्म में आप कन्वर्ट कर दें और आप खुद उसमें पैसा ना लगाएं, तो कौन से लोग पैसा लगाएंगे? आपके जानने वाले लोग। लेकिन वो तभी पैसा लगाएंगे जब आपकी सोशल रेपुटेशन बड़ी ज्यादा होगी। अब ये एसेट्स आ गए, मान लीजिए यही कंपनी लॉस में चली गई, अगर एसेट से कुछ कमाई करेगी तो दे देगी इन लोगों को वापस। डोनेशन तो वापस देना नहीं है, मेंबरशिप का पैसा तो वापस देना नहीं है, लोन का पैसा वापस देना है। मान लीजिए लोन का पैसा नहीं दे पाए तो इस कंपनी को जाना होगा कहां? लिक्विडेशन में। जब ये कंपनी लिक्विडेशन में जाएगी तो जाहिर है असेट क्या होंगे? सेल। मान लीजिए इनके असेट की सेल वैल्यू कितनी आ गई? 2,00,000 रुपए, और डोनेशन के बाद इन्होंने लोन लिया था 1,50,000 रुपए। तो देखिए कमाल क्या होगा, ये कंपनी 2,00,000 रुपए असेट से निकालेगी और पेमेंट कर देगी लोन का किसको? 1,50,000। बचेगा कितना? 50,000। वो किसके पास जाएगा? इन लोगों के पास चला जाएगा, 50 और 150 के रेशियो में बढ़ जाएगा। इसका उल्टा सोचिए, लोन 1,50,000 का था और कंपनी सिर्फ और सिर्फ अपने असेट को बेच के 10,000 रुपए कमा पाई, अब क्या होगा? 1,50,000 का लोन, कितने का शॉर्टफॉल हुआ? 1,40,000 का। ये 1,40,000 किसको देना पड़ेगा? P1 और P2 को। किसको देना पड़ेगा? P1 और P2 को। लेकिन देंगे कितना? सिर्फ 1,40,000। दोनों ने देने का कितना वादा किया था? 2,00,000। लेकिन देना कितना पड़ेगा? 1,40,000। गारंटी 1,40,000 की थी। अब इस सिचुएशन को फिर पलट दीजिए, अब इस सिचुएशन को फिर पलट दीजिए कि असेट से 1 रुपया भी नहीं आया, बाढ़ आ गई थी, भूकंप आ गया था, सब बह गया था, सब ढह गया था, फिर क्या होगा? पैसा तो चाहिए इनको, लेंडर्स को। अब ये लोग कितना लेकर के आएंगे? 1,50,000, और इनकी लायबिलिटी पूरी हो जाएगी। इस सिचुएशन को फिर पलटिए, अगर यही लायबिलिटी इनकी 3,00,000 रुपए की थी तो लेंडर्स को कितना पैसा मिलेगा? सिर्फ 1,50,000। दिस इज द क्रक्स ऑफ कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी। इन्होंने कितने की गारंटी दी थी? इन द इवेंट ऑफ लिक्विडेशन वी विल पे यू ₹1,50,000। लेंडर्स का लोन कितने का था? 3,00,000 का था। कितना पेमेंट करना पड़ा? सिर्फ और सिर्फ 1,50,000 रुपए। तो इनकी लायबिलिटी कितने तक लिमिटेड हो गई?
सिर्फ और सिर्फ 2 लाख रुपए, 1 लाख रुपए की शॉर्टफॉल आ गई यहां पे। तो इनकी लायबिलिटी जितनी है इन द इवेंट ऑफ लिक्विडेशन, ये उतना ही पैसा देंगे, उससे ज्यादा 1 रुपया भी नहीं देने वाले। 2 कंपनियां बताई, कंपनी लिमिटेड बाय शेयर कैपिटल, कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी। इन केस ऑफ लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी बाय शेयर कैपिटल, द लायबिलिटी ऑफ शेयर होल्डर इज लिमिटेड ओनली अप टू द एक्सटेंट ऑफ शेयर कैपिटल टेकन बाय हिम, वेयर एज इन केस ऑफ ए गारंटी कंपनी, द लायबिलिटी ऑफ ए गारंटर इज लिमिटेड ओनली अप टू द एक्सटेंट ऑफ द गारंटी अंडरटेकिंग टू बी गिवन बाय हिम इन द इवेंट ऑफ लिक्विडेशन एंड नॉट बियॉन्ड दैट। उसके बाहर नहीं लेके जाएगा वो। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? अगर ये 2 समझ लिया तो तीसरा तो बहुत आसान हो जाएगा। तीसरी कंपनी कौन सी है? कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी एज वेल एज शेयर कैपिटल। कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी एंड है शेयर कैपिटल। इसका कंसेप्ट तो बहुत आसान है। अरे भाई, जिसने शेयर कैपिटल लिया उसकी लायबिलिटी कितनी? जितनी उसने शेयर कैपिटल ली थी वो कंपनी को पैसा दे देगा, और जिसने गारंटी दी है, उसने सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट किया है, वो पैसा कब देगा? इन द इवेंट ऑफ लिक्विडेशन। बहुत आसान है। इफ यू हैव अंडरस्टूड द अर्लियर 2 कंसेप्ट, then it is nothing but a mixture of these 2, nothing else. Now come to the next kind of company, unlimited liability company. Unlimited liability company. Now this unlimited liability company shall have share capital. Now let's suppose there are 2 people, P1 and P2. They took share worth ₹50,000, they took shares worth ₹1,50,000. Now this amount of share capital they will pay upfront to the company. ये तो payment कर देंगे। अब कंपनी के पास बैंक आ गया 2 लाख रुपए का, इसको इसने प्लांट एंड मशीनरी में लगा दिया, स्टॉक ले लिया, बिजनेस चल। फिर कंपनी ने लोन ले लिया किसी से, फिर कंपनी ने किसी से उधार माल ले लिया, जिसको आप सन्ड्री क्रेडिटर्स कहते हैं। अब ये कंपनी मुसीबत में आ गई, इनको पैसा वापस करने में परेशानी आ गई। नाउ व्हाट दे विल डू? लिक्विडेशन। नाउ लिक्विडेशन होगा तो ये सारे असेट बिकेंगे, ये सारे असेट बेच के कंपनी ने पैसा कमाया 5 लाख। लोन और संडी क्रेडिटर्स कुल मिला के उधार था 8 लाख रुपए का। नाउ द प्रॉब्लम इज 3 लाख रुपीज मोर, 5 लाख तो हो जाएंगे, 3 लाख और चाहिए। इसी P1 और P2 से पूछा गया कि भैया गारंटी कितने की दी थी? तो उन्होंने कहा देखो भाई, गारंटी भी हमने 50,000 की और 1,50,000 की दी थी, 50,000 एंड 1,50,000 की गारंटी दी थी। नाउ दे विल बी कॉल्ड टू पे दिस गारंटी, कितना होगा? 2 लाख रुपए। शॉर्टफॉल कितने की हो रही है? 3 लाख रुपए की। बचे हुए 1 लाख का क्या होगा? कोई नहीं देगा, कंपनी भी नहीं देगी, शेयर होल्डर भी नहीं देगा, गारंटर भी नहीं देगा। शेयर होल्डर क्यों नहीं देगा? क्योंकि उसकी शेयर की लिमिटेड लायबिलिटी है, जितने का शेयर दिया था वो पैसा वो दे चुका है। एज ए गारंटर क्यों नहीं देगा? क्योंकि जितने की गारंटी उसने दी थी वाइंडिंग अप के टाइम पर उतना पैसा उसने दे दिया, अब उससे आप 1 रुपया नहीं मांग सकते। बट मेन क्वेश्चन इज हु विल कॉल दिस मनी? क्या ये लेंडर और सन्डी क्रेडिटर्स डायरेक्टली जा सकते हैं P1 एंड P2 के पास? नाउ प्लीज अंडरस्टैंड, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। द कंपनी इज अनलिमिटेड लायबिलिटी कंपनी, सो
तो इंप्रेशन यहां ये आ सकती है, इंप्रेशन यहां ये आ सकती है कि P1 और P2 को अपना घर बेच के पैसा देना पड़ेगा। इंप्रेशन यहां ये आ सकती है। तो अगर ये इंप्रेशन आई तो क्या ये सीधे इसके पास जा सकते हैं? नहीं जा सकते। अभी अभी मैंने कहा कोई नहीं देगा। अब इसको समझिएगा, ये इसके पास नहीं जा सकते क्योंकि सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट इस कंपनी पे अभी भी लागू हो रहा है, अभी भी लागू हो रहा है। लेकिन हमने देखा कि इस 5 और 8 में शॉर्टफॉल है 3 लाख रुपए का, जिसमें से अगर इन्होंने गारंटी भी दी थी तो ये 2 लाख रुपए कट गया, 1 लाख रुपए अभी भी बचा है। कंपनी की लायबिलिटी क्या? अनलिमिटेड। ये शेयर होल्डर ये जानते थे कि इस कंपनी की लायबिलिटी अनलिमिटेड है, क्योंकि ये अनलिमिटेड लायबिलिटी कंपनी है, फिर भी इन्होंने इसमें आने का निर्णय लिया। अब जिम्मेदार कौन होगा? दीज टू शेयर होल्डर्स P1 एंड P2 कितने के लिए जिम्मेदार होंगे? 1 लाख रुपए के लिए। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ये पैसा उनसे कौन मांग सकता है? ये कंपनी खुद मांगेगी। This company will call extra money from P1 and P2, telling them you took the risk back then. आपने पहले वो रिस्क लिया था, किस बात का? कि आप अनलिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। क्योंकि आपने पहले वो रिस्क लिया था, इसलिए अब ये 1 लाख रुपए की शॉर्टफॉल आपको देनी पड़ेगी। अब आप ये सोचेंगे कि आखिर ये अनलिमिटेड लाइबिलिटी कंपनियां बनाता कौन है? तो जनरली देखिए, ये फिल्म स्टार्स बनाते हैं जिनकी अपनी पर्सनल गुडविल बहुत ज्यादा होती है, और वो कहते हैं मेरी पिक्चर पे पैसा लगाओ मैं तुमको दे दूंगा। आपको एक कंपनी का नाम बता सकता हूं, शाहरुख खान की कंपनी है, अनलिमिटेड लायबिलिटी कंपनी की, रेड चिली इंटरटेनमेंट अनलिमिटेड। उन्होंने और जूही चावला ने शायद पैसे लगाए थे, व्हाटएवर। मेरे कहने का मतलब क्या है कि जनरली इस तरह की कंपनी बनाने का रिस्क वो लेते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि अगर कंपनी लॉस में गई तो कंपनी की तरफ से पर्सनल लायबिलिटी हमारे ऊपर आ जाएगी। क्रेडिटर्स की तरफ से लायबिलिटी क्यों नहीं गई? क्योंकि सेपरेट लीगल एंटिटी का फायदा उनको तब भी मिल रहा था, कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होने की वजह से। यही सोल प्रोप्राइटरशिप रही होती तो सीधा सीधा लेंडर्स उनके घर पहुंच करके उनकी गाड़ी बिकवा रहे होते, घर बिकवा रहे होते, सब कुछ बिक रहा होता। Now I told you 3 types of company: company limited by guarantee, company limited by share capital, company limited by guarantee as well as share capital, and fourth one is unlimited liability company. So अगर आप एक private company बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, limited liability of unlimited liability. Public company बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं, limited liability में unlimited liability company में। आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि अगर कोई 1% कंपनी बनाना चाहता है तो क्या मतलब है इसका? देखिए, कंपनी लॉ में 1% कंपनी को प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के समान ट्रीट किया जाता है। अब आप पूछेंगे कि अगर 1% कंपनी में सिर्फ एक ही आदमी है तो क्या उसकी लायबिलिटी हमेशा लिमिटेड होगी? नो, 1% कंपनी इज ए रिकॉग्नाइज्ड कंपनी अंडर कंपनी लॉ. Therefore, the benefit of separate legal entity will always be there. So now I am coming to 3 types of company: private limited company, 1% company, and public company. How they are defined under company law? Now remember, if you want to create a private limited company, you have the option of creating a private limited company as limited by share capital. Private company as limited by guarantee, private company as limited by guarantee as well as share capital. Same will be the treatment for public limited company. Public limited company limited by share capital, public limited company limited by guarantee only, public limited company limited by guarantee and having share capital. And same treatment will be given to unlimited liability company also. Now, what is the meaning of the term private company? Definition main likhunga yahan pe.
company the article of association of which had limitations. Number of members 200. Not issuing a prospectus for share capital or debenture to general public. Minimum number of members 2. No deposit from public. Now please try to understand, I have introduced some new terminologies. First thing is article of association. Remember, a company, when it is incorporated, it will have to have two documents. First document is Memorandum of Association and second document is Article of Association. There is a separate chapter on Memorandum of Association and Article of Association. But here, since I have introduced this term, therefore we need to understand what is the meaning of these two terminologies, Memorandum of Association and Article of Association. You see, memorandum is a document which contains the name of the company, the object of the company. Mainly two things. Third is, where is the registered office of the company? Who are the people who are initial subscribers? कौन से लोग हैं जिन्होंने इस कंपनी को बनाया है? तो चार चीजें मुख्य रूप से, नाम, रजिस्टर्ड ऑफिस, ऑब्जेक्ट ऑफ द कंपनी, कंपनी करेगी क्या, और कौन से लोग हैं जो इस कंपनी को बना रहे हैं, मुख्य रूप से चार चीजें। अब सवाल ये उठता है कि कंपनी चलेगी कैसे, कितने डायरेक्टर होंगे, उनका काम क्या होगा, कंपनी अपनी मीटिंग्स कब बुलाएगी, कंपनी डिविडेंड कैसे डिक्लेयर करेगी। डिविडेंड का मतलब है प्रॉफिट का हिस्सा जो शेयर होल्डर्स को दिया जाता है। ये सब जो रूल्स हैं, वो रूल कहां देने पड़ते हैं? आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में। तो दोनों डॉक्यूमेंट्स का काम अलग अलग है, रहेंगे दोनों एक साथ लेकिन दोनों का काम अलग अलग है, दोनों का डिस्क्रिप्शन अलग अलग है। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन मीन्स a document containing name of the company, registered office of the company, principal objects of the company, as well as those people who are initial subscribers to the memorandum, who are generally called as promoters of the company, कौन से लोग शुरू में कंपनी को बना रहे हैं। आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में मुख्य रूप से कंपनी का कामकाज चलाने के नियम लिखे हुए होते हैं। सो प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन ने यही कहा कि प्राइवेट कंपनी का कामकाज चलाने का जो डॉक्यूमेंट है, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उसमें ये बात लिखी जाएगी कि इसके मैक्सिमम मेंबर होंगे 200, मिनिमम मेंबर होंगे 2। तो 200 से 200 की लिमिट एक प्राइवेट कंपनी 201 मेंबर नहीं रख सकती। एक प्राइवेट कंपनी आम जनता को शेयर कैपिटल नहीं इशू कर सकती। एक प्राइवेट कंपनी आम जनता से लोन नहीं मांग सकती, जिसको अपन डिबेंचर बोलते हैं। तो प्राइवेट कंपनी क्या नहीं इशू कर सकती? प्रोस्पेक्टस। अब आप पूछेंगे ये प्रोस्पेक्टस क्या होता है? प्रोस्पेक्टस इज ए डॉक्यूमेंट विच इज आल्सो इन आवर सिलेबस। प्रोस्पेक्टस इज ए डॉक्यूमेंट विच इज इश्यूड बाय ए कंपनी, विच इज इश्यूड बाय ए कंपनी टू जनरल पब्लिक फॉर इशूइंग इट्स शेयर कैपिटल, फॉर इशूइंग इट्स डिबेंचर। भाई आपको आम जनता से पैसा लेना है तो आप कैसे लेंगे? अखबार में विज्ञापन निकलवाएंगे,
कि भाई हमारी कंपनी को पैसा चाहिए। आपने शायद अखबारों में इस तरह के विज्ञापन देखे होंगे कि कंपनियां इशू करती हैं अपना प्रॉस्पेक्टस, उसमें अपनी सारी डिटेल देती हैं। तो प्राइवेट कंपनी को प्रॉस्पेक्टस इशू करने से रोक है। क्यों रोक है? क्योंकि ये पब्लिक कंपनी नहीं है, ये प्राइवेट कंपनी है। अपने जान पहचान, अपनी फैमिली मेंबर्स के लोगों से ही ये पैसा लेते हैं, पर्सनल कॉल पे ये पैसा लेते हैं। ये पर्सनली शेयर इशू कर सकते हैं, जिसको हम कंपनी लॉ की जबान में बोलते हैं प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफ शेयर। तो आप एक सवाल पूछ सकते थे कि भाई ये दो मेंबर्स हैं तो इनके पास शेयर कैपिटल कैसे देंगे? ये प्राइवेट प्लेसमेंट, कंपनी इनको पर्सनली कॉन्टैक्ट करेगी। ये मान लो 198 लोगों को और शेयर इशू करना है, तो ठीक है, प्राइवेट प्लेसमेंट कंपनी पर्सनली इशू करेगी। अब इसी आर्टिकल में एक सवाल अगर आप पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं कि क्या किसी कंपनी के सदस्यों की संख्या 201 हो सकती है या नहीं। अभी तक जितना आपको बताया गया उससे आप यही जवाब देंगे, नो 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 नो, कंपनी के मेंबर्स की संख्या 201 नहीं हो सकती। लेकिन अभी इसी डेफिनेशन का एक हिस्सा मैं लिखूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि शायद एक एक्सेप्शन है जहां कंपनी के सदस्यों की संख्या 200 से ज्यादा होगी, लेकिन गिने कितने जाएंगे? 200 ही गिने जाएंगे। ये बड़ा सरप्राइजिंग लग रहा होगा आपको। इंप्लाइज हु टेक शेयर ऑफ प्राइवेट कंपनी आफ्टर बिकमिंग एम्प्लॉई will not be counted in 200 people. This is a surprise. कि अगर मैं किसी प्राइवेट कंपनी का एम्प्लॉई हूं, पहले मैंने नौकरी ज्वाइन कर ली, फिर मैंने शेयर कैपिटल ले ली उसी कंपनी में, तो मैं 200 लोगों में नहीं गिना जाऊंगा। हालांकि मैं शेयर होल्डर हूं, हालांकि मैं मेंबर हूं कंपनी का, मुझे डिविडेंड मिलेगा। अगर कंपनी प्रॉफिट कमाएगी और डिविडेंड देगी, लाभांश का हिस्सा देगी, तो मुझे भी मिलेगा। इट मीन्स व्हाट? ए पर्सन हु बिकम्स एम्प्लॉई फर्स्ट एंड देन बिकम शेयर होल्डर विल नॉट बी काउंटेड टुवर्ड दोज 200 नंबर ऑफ मेंबर्स। हाउएवर ही विल एंजॉय ऑल द बेनिफिट्स ऑफ बीइंग ए शेयर होल्डर। दिस इज द एक्सेप्शन। अब आप सोचते हैं ये एक्सेप्शन क्यों आया? हुआ क्या कि लोग प्राइवेट कंपनियों में नौकरी ज्वाइन करते थे, साल दो साल तीन साल काम किया, फिर छोड़ के बड़ी कंपनी में चले गए। तो जब एम्प्लॉयर उनसे पूछते थे कि भैया छोड़ के बड़ी कंपनी में क्यों जा रहे हो, यहाँ तो हम तुम्हें सारी सुविधाएं दे रहे हैं, तो वो ये कहते थे कि सर बड़ी कंपनी हमें वही सैलरी दे रही है जो आप दे रहे हैं, हमें वही फैसिलिटी दे रही है जो आप दे रहे हैं, लेकिन बड़ी कंपनी हमें अपने 10 शेयर भी दे रही है। तो बड़ी कंपनी क्या कह रही है कि आप हमारे यहाँ एम्प्लॉय भी बनो, तनख्वाह लो, और जब आपके मेहनत की वजह से प्रॉफिट होगा तो उस प्रॉफिट का एक हिस्सा आपको भी मिलेगा, क्योंकि आप शेयर होल्डर भी हो। तो कह रहे थे हम वहां एक्स्ट्रा कमा रहे हैं, हमारी मेहनत पे जो प्रॉफिट हो रहा है वो हमारे पास एक हिस्सा पलट के आ रहा है जो प्राइवेट कंपनी में नहीं आ रहा है, क्योंकि आप तो कहते हैं आपके 200 मेंबर ही हैं, उससे ज्यादा होंगे तो आप लॉ का वायलेशन कर दोगे। तब इन प्राइवेट कंपनी के एम्प्लॉयर्स ने गवर्नमेंट को प्रेजेंटेशन किया कि भाई आवर इम्प्लाइज आर ट्रीटिंग अस एज ए सिंपल लॉन्च पैड ऑफ देयर करियर, दे आर कमिंग हियर आउट ऑफ स्कूल, दे आर वर्किंग हियर, दे आर गेटिंग ट्रेन एंड देन दे आर जंपिंग टू द बिग कंपनीज, वी आर लूजिंग बिकॉज वी कैन नॉट ऑफर आवर इम्प्लाइज ए पार्ट ऑफ शेयर कैपिटल। तो सरकार ने एक प्रोविजन डाला, लेकिन इसमें शर्त क्या है कि पहले आप इम्प्लाई बनेंगे, उसके बाद आप क्या बनेंगे? शेयर होल्डर, तब ये लागू होगा, अदरवाइज ये लागू होगा ही नहीं। अब चलते हैं जरा पब्लिक कंपनी की तरफ। पब्लिक कंपनी की डेफिनेशन कैसे आ रही है? अरे पब्लिक कंपनी की तो डेफिनेशन ही नहीं है। पब्लिक कंपनी को क्या बोला? पब्लिक कंपनी ये कंपनी विच इज नॉट ए प्राइवेट कंपनी,
Public company is a company which is not a private company. Minimum members 7, maximum no limit. ठीक है, इट इंक्लूड्स ए प्राइवेट कंपनी आल्सो इफ दैट प्राइवेट कंपनी इज सब्सिडियरी ऑफ पब्लिक कंपनी. देखो कहने का मतलब क्या है कि आपने शुरू में ही एक कंपनी बनाई जिसमें 7 लोग थे और आपने कहा हम पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाएंगे. कंपनी लॉ बनाने की इजाजत देगा, आप एक मेमोरेंडम लेके जाएंगे, आप एक आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन लेके जाएंगे, उस आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में जो प्राइवेट कंपनी वाली रेस्ट्रिक्शन थी वो नहीं रहेगी और आपका इनकॉर्पोरेशन एज ए पब्लिक कंपनी हो जाएगा. बट अगर एक प्योर प्राइवेट कंपनी है जिसके 2 मेंबर्स हैं, 4 मेंबर्स हैं, 150 मेंबर्स हैं, 200 मेंबर्स हैं, अगर वो प्राइवेट कंपनी किसी पब्लिक कंपनी की सब्सिडियरी बन जाए तो जब तक वो सब्सिडियरी रहेगी तब तक उसका ट्रीटमेंट कैसे होगा पब्लिक कंपनी की तरह, शायद समझ में नहीं आया होगा. क्यों? क्योंकि इसमें एक नया टर्म इंट्रोड्यूस हो गया, सब्सिडियरी कंपनी. समझ लेना जरा, एक कंपनी है एच कंपनी और एक कंपनी है एस कंपनी. ये प्राइवेट कंपनी है, ये पब्लिक कंपनी है. मीनिंग देयर बाय एच कंपनी वाज इनकॉर्पोरेटेड विद 7 पीपल. एस प्राइवेट कंपनी है, मीनिंग देयर बाय एस प्राइवेट कंपनी वाज इनकॉर्पोरेटेड विद मिनिमम 2 एंड मैक्सिमम 200 पीपल. अब इस एच कंपनी ने क्या किया, इन्वेस्टमेंट कर दिया. किसमें? इसमें. कितना इन्वेस्टमेंट कर दिया? इस प्राइवेट कंपनी की कैपिटल का 50% से ज्यादा, मोर देन 50%. रिमेंबर इट इज नॉट 51%, इट इज जस्ट मोर देन 50%. लेमैन की लैंग्वेज में लोग 51% बोल देते हैं, 51% है ही नहीं. डेफिनेशन में आधे से ज्यादा लिखा हुआ है. इफ ए कंपनी एक्वायर शेयर कैपिटल ऑफ अनदर कंपनी मोर देन हाफ ऑफ इट्स कैपिटल, मोर देन हाफ ऑफ इट्स कैपिटल, देन द अदर कंपनी विल बिकम सब्सिडियरी ऑफ दिस कंपनी. सो जब तक 50% से ज्यादा कैपिटल एस कंपनी की एच के पास है तब तक एस कंपनी क्या कहलाएगी, एच कंपनी की सब्सिडियरी. सुनना फिर, एस प्राइवेट कंपनी का अस्तित्व एज सेपरेट लीगल एंटिटी बना रहेगा, एच पब्लिक कंपनी का अस्तित्व एज पब्लिक कंपनी बना रहेगा, लेकिन सिर्फ कंपनी लॉ के पर्पस से इन दोनों में एक रिश्ता हो जाएगा, एच कंपनी का और एस कंपनी का. एच कंपनी कहलाएगी होल्डिंग, एस कंपनी कहलाएगी सब्सिडियरी. अब कल को मान लो एच कंपनी ने अपना इन्वेस्टमेंट घटा के क्या कर लिया, 40%, फिर एस कंपनी एच कंपनी की सब्सिडियरी नहीं रह जाएगी. एच कंपनी पहले भी इंडिपेंडेंट पब्लिक कंपनी थी, आगे भी रहेगी. एस प्राइवेट कंपनी पहले भी इंडिपेंडेंट प्राइवेट कंपनी थी, आगे भी रहेगी. मीनिंग देयर बाय होल्डिंग एंड सब्सिडियरी इज नथिंग बट ए रिलेशनशिप, सिंपल सिंपल रिलेशनशिप. एक लड़का दिल्ली में पढ़ने आया, गरीब, उसको दिल्ली की एक लड़की से इश्क हो गया, बहुत अमीर. अब बताओ उस गरीब लड़के की इज्जत अपने दोस्तों के बीच में क्या होगी, अरे भाई तो बड़ा आदमी हो गया यार, कार में घूमता है यार, अरे यार क्या बात है यार, क्या अचीवमेंट किया यार. कल को उस लड़की की शादी हो गई किसी और से, अब उस लड़के की इज्जत फिर भाई अरे बैठवा, फिर इज्जत खत्म. वो एक रिश्ता था जो आगे भी चल सकता था, चलता तो ठीक था, इज्जत बनी रहती, नहीं चला खत्म. तुम इंडिपेंडेंट हम भी इंडिपेंडेंट, तुम इंडिपेंडेंट हम भी इंडिपेंडेंट, आओ आधे ज्यादा कैपिटल ले लेते हैं,
मैं होल्डिंग तुम सब्सिडियरी, मैं होल्डिंग तुम सब्सिडियरी। सो पब्लिक कंपनी की डेफिनेशन क्या है? अगर आप एक पब्लिक कंपनी बनाना चाहते हैं तो मिनिमम 7 लोग हाथ मिलाइए, मेमोरेंडम आर्टिकल सबमिट कीजिए, पब्लिक कंपनी बन जाएगी। हाँ, अगर आप एक पब्लिक कंपनी हैं और आपने किसी प्राइवेट कंपनी के आधा से ज्यादा कैपिटल को ले लिया तो उतने दिनों के लिए उस प्राइवेट कंपनी का ट्रीटमेंट भी वैसा ही होगा जैसा पब्लिक कंपनी का होता है। लेट मी टेल यू, कंपनी लॉ में प्राइवेट कंपनियों के कुछ स्पेसिफिक प्रोविजन बनाए हैं, पब्लिक कंपनियों के कुछ स्पेसिफिक प्रोविजन बनाए हैं। ऑफ कोर्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाने के आपको कुछ फायदे होते हैं, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाने के आपको कुछ नुकसान भी होते हैं। उसी तरह पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाने के आपको कुछ फायदे भी होते हैं, पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाने के आपको कुछ नुकसान भी होते हैं। हम इसको आगे डील करेंगे कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी और पब्लिक लिमिटेड कंपनी में क्या डिफरेंस है। 1% कंपनी रह गया, 1% कंपनी का ट्रीटमेंट जैसा मैंने पहले बताया प्राइवेट कंपनी की तरह होता है, लेकिन उसमें मेंबर कितना होगा? सिर्फ और सिर्फ एक। बाकी प्रोविजन उसके ऊपर प्राइवेट कंपनी की तरह चलते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगले लेक्चर में।